वक्त हम यहाँ छोटा सा जू बना हुआ है, चिड़ियाघर छोटा सा है, छोटा सा। ये देखें, ये तोते, ये सारे वो हैं जो बच्चे हैं, ये सब, ये इनके वालिदैन, ये हैं इनके वालिदैन, ये सारे वालिदैन हैं इनके, ये सारे इनके वालिदैन हैं। ये देखें मुख्तलिफ किस्म की तोते मुफ्ती सब तो मुर्गे वगैरह भी पालते हैं, और जनाब आलू वो साजी तो साजी है ना, यहाँ तोते नजर आ रहे हैं। बस हर एक का अलग सिस्टम है, हर एक का अलग बात ही अलग है ना फिर तो।